أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. لوگ آپ سے شراب اور قمار کی نسبت دریافت کرتے ہیں, آپ فرما دیجئے کہ ان دونوں کے استعمال میں گناہ کی بڑی بڑی باتیں بھی ہیں اور لوگوں کو بعض فائدے بھی ہیں, اور وہ گناہ کی باتیں جن کے فائدوں سے زیادہ بڑھی ہوئی ہیں, اور لوگ آپ سے دریافت کرتے ہیں کہ خیر خیرات میں کتنا خرچ کیا کریں, آپ فرما دیجئے جتنا آسان ہو, اللہ تعالیٰ اسی طرح احکام کو صاف صاف بیان فرماتے ہیں. اس آیت کریمہ کے اندر سب سے اہم جو بات بیان کی گئی ہے وہ شراب اور چوہے کے بارے میں بیان کی گئی ہے. اسلام کے آنے سے پہلے عربوں کے اندر شراب کی عادت ایسی پڑی ہوئی تھی کہ بچہ پیدا ہونے کے ساتھ اس کے منہ میں شراب ٹپکائی جاتی تھی. عرب کے لوگ شراب کے رسیا تھے, دیوانے تھے, اور مٹکوں مٹکوں گھروں میں شراب ہوتی تھی. جس آدمی کے گھر میں جتنی پرانی شراب ہوتی تھی سماج میں معاشرے میں اس کو اتنا ہی احترام اور اس کو عزت کی نظر سے لوگ دیکھتے تھے. گھٹی میں شراب پڑی ہوئی تھی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دربار نبوی میں آ کر کے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ شراب ایسی بری بلا ہے کہ یہ شراب انسانی عقل و شعور کو تو فنا کر دیتی ہے, اور پیسہ بھی اس کے اندر برباد ہوتا ہے, اور اختلافات اور انتشار بھی اس کے اندر پیدا ہوتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا جواب دیتے؟ کوئی قرآن کی آیت تو نازل نہیں ہوئی تھی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. تو اللہ کی طرف سے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی جس کے اندر شراب کے بارے میں اور جوئے کے بارے میں پوچھا گیا ہے کہ شراب اور جوئے کی حقیقت بتائیے. تو اللہ تعالیٰ نے شراب اور جوئے کی حقیقت یہ بتائی کہ یہ شراب کے اندر فائدہ کم ہے, نقصان زیادہ ہے, اور اس کے اندر بہت سارے فتنے جس کو میں انشاءاللہ بیان کروں گا کئی مجلس میں میرا ارادہ ہے. سب سے پہلے یہ عرض کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شراب کی حرمت کو مرحلوں میں نازل کیا ہے. کئی آیتوں میں شراب اچانک اللہ نے حرام نہیں کی, بلکہ شراب کو کئی مرحلوں میں چار آیات کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے شراب کو حرام فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا کہ یہ لوگ شراب کے دیوانے ہیں, ہر محفل اور مجلس کی شراب رونق ہوتی تھی, اچانک اگر ہم نے ان سے کہہ دیا کہ شراب حرام ہے تو مان تو جائیں گے لیکن ناقابل برداشت تکلیف ہوگی, اور آدمی کو جب کسی چیز کی عادت ہوتی ہے تو اس عادت کا چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اس کو مثال دے کر کے علماء لکھتے ہیں, جیسا چھوٹے بچے کو دودھ کی عادت ہوتی ہے, ماں کو دودھ چھوڑانے میں بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, بڑی پریشانی اٹھانی پڑتی ہے, جلدی بچہ دودھ چھوڑتا نہیں, عادت ہوتی ہے اس کو. یہاں تک کہ کتاب میں لکھا ہے کہ کئی سالوں کے بچے دودھ کی عادت ہونے کی وجہ سے ماں کو زبردستی لٹا کر کے دودھ پی لیتے تھے, پی لیتے ابھی بھی ہوں گے بچے بچے. اور دوسرے بعض علماء اس بات کو حدیث کی طرف منسوب کرتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ فلاں جگہ سے پہاڑ کو کسی آدمی نے اٹھا کر دوسری جگہ منتقل کر دیا, بعض لوگ اس کو حدیث کہتے, بعض لوگ مقولہ کہتے, کہاوت کہتے, کہ اگر کسی نے یہ کہا کہ فلاں جگہ سے کسی نے پہاڑ کو اٹھا کر کے دوسری جگہ منتقل کر دیا تو یقین کر لینا, لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ کسی آدمی نے بری عادت یا کوئی بھی عادت چھوڑ دی تو اس پر جلدی یقین مت کرنا. تو اللہ تعالیٰ انسانی نفسیات سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے انسانی نفسیات سے زیادہ واقف کون ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے آہستہ آہستہ مسلمانوں کو پہلے مشورے دیے, پھر جو ہے اس سے بچنے کی تاکید کی, اس کے بعد جب مسلمان اس کے عادی ہو گئے تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ بھائی شراب حرام ہو گئی. ڈائریکٹ نہیں کہا, یہ حکیمانہ اصول ہے. اللہ تعالیٰ سے بڑا حکیم کون ہوگا؟ اللہ تعالیٰ سے زیادہ انسانی نفسیات کو جاننے والا کون ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو تکلیم مالا یوتا, یعنی جو انسانی طاقت سے باہر کی چیز ہو اس کو اچانک اللہ تعالیٰ نے حرام نہیں کیا,
बल्कि पहले मशवरा दिया, मशवरा देने के बाद उससे दूर रहने की नसीहत की, उसके बाद जब देखा कि इसके मुसलमान आदी हो गए तो फिर मुसलमानों के ऊपर शराब को जुए को हराम करार दिया। मिसाल के तौर पर देखिए यही आयत करीमा, जब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने और हजरत मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शराब के अंदर नुकसान बहुत ज्यादा है, अकल के अंदर फुतूर आ जाता और इससे जो है माल भी जाये होता और आदमी बक बक झक झक भी करता है, तो अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा उतारी। सिर्फ ये कहा कि शराब के अंदर नुकसान ज्यादा है, फायदा कम है। तो जो होशियार किस्म के लोग थे और दूर अंदेश थे और समझते थे कि आगे चल करके शराब की हुरमत नाजिल होने वाली, ये आयत करीमा नाजिल होते ही बहुत सारे सहाबा किराम रुक गए शराब पीने से, क्योंकि जब अल्लाह ताला ने कह दिया भाई इसके अंदर नुकसान कम, फायदा कम है और नुकसान ज्यादा है, तो उससे बच जाने में ही आफियत है, बहुत सारे लोग रुक गए। लेकिन बहुत सारे मुसलमान इसके अंदर मुब्तला रहे कि जब अल्लाह ताला ने इसको सिर्फ यही तो कहा है कि इसके अंदर नुकसान ज्यादा है, फायदा कम है, जब हराम तो अभी नहीं हुई शराब, इसलिए पीते रहे पीते रहे। एक मरतबा इत्तेफाक ऐसा हुआ कि हजरत अब्दुलरहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला, जिसका जिक्र मैं करता रहता हूँ, बहुत पैसे वाले थे, बहुत दौलत के मालिक थे। इन्होंने अपने चंद साथियों की दावत की, जैसा हम लोग भी रहते ना, आपस में थोड़े लोग मिलकर के दावत कर लेंगे, या कोई एक ही आदमी साथियों को बुला करके दावत करता। तो हजरत अब्दुलरहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला ने चंद साथियों की दावत की, दावत के अंदर शराब भी थी। खाते खाते मगरिब का टाइम हो गया, जब मगरिब का टाइम होगा तो एक साहब नमाज पढ़ाने के लिए आगे बढ़े, चलो भाई नमाज पढ़ लेंगे, आगे बढ़े तो उन्होंने कुलिया अय्युहल काफिरून की सूरत पढ़ी, तो उस सूरत के अंदर गलती हो गई, शराब के नशे में नमाज पढ़ा रहे थे और उसको पढ़ने में गलती हो गई। तो अल्लाह ताला ने जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये बात पेश की गई तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, कुरान की एक आयत उतारी जो सूरह निसा की आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस सलात व अंतुम सुकारा, ए ईमान वालो नमाज के करीब भी मत जाओ इस हाल में कि तुम नशे में हो, और जो बात तुम कह रहे हो वो तुम्हारी समझ में आनी चाहिए, तुम क्या कह रहे हो, ये नहीं कि तुम नशे में कह रहे हो, नमाज पढ़ रहे हो, क्या पढ़ रहे हो कुछ भी मालूम नहीं, तो नशे की हालत में नमाज के करीब भी मत जाओ। तो बहुत सारे सहाबा किराम इससे रुक गए, अरे नमाज के करीब जाने से ही मना कर दिया, तो इससे अच्छा ये है कि कहीं कुछ पीना ये शराब अच्छा नहीं है, मामला ठीक नहीं है। तो बहुत सारे सहाबा किराम रुक गए और बहुत सारे सहाबा किराम ने सोचा कभी तो हुरमत नाजिल नहीं हुई है, यही तो कहा है कि नमाज के करीब शराब की हालत में मत जाओ, नशे की हालत में मत जाओ, हम नमाज के औकात में नहीं पियेंगे, दूसरे औकात में पियेंगे। पांच वक्त की नमाजों में वो लोग पीने से एहतियात करते रहे, उसके अलावा औकात में पीते रहे। उसके बाद एक मरतबा ऐसा इत्तेफाक हुआ, एक सहाबी हजरत अतमान बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बाद लोगों की दावत की, बाद लोगों की दावत की, अपने साथियों को बुलाया खाने पीने के बाद शराब का दौर चला। जब शराब का दौर चला, नशा तारी हुआ, शेर और शायरी वहाँ शुरू हो गई, अपने अपने आबा व अजदाद के तफाखुर बयान करने शुरू कर दिए, हमारे आबा व अजदाद ऐसे थे, हमारे आबा व अजदाद ने ऐसी ऐसी जो है ये चीज़ें की, ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए, हमारे बाप ऐसे थे, दादा ऐसे थे, फलां ऐसे थे, फलां ऐसे थे, सब जो है आपस में शेर व शायरी के जरिए से ये चीज़ें कहने लगे। हजरत साद इब्न वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू रिश्ते में लगते थे, उन्होंने भी शेर कही, शेर शायरी करनी शुरू की। उस शेर शायरी के अंदर अंसार की हिजो बयान की गई, अंसार की हिजो यानी बुराई बयान की गई, और अपने ख़ानदान की मदहोसना बयान की गई, हमारे ख़ानदान ऐसे थे। उसमें जब अंसार की बुराई और मजम्मत बयान की गई, उसकी तौहीन और तनकीस बयान की गई नशे की हालत में, तो एक अंसारी जवान जो उस मजलिस में बैठा हुआ था, उसने ऊँट के जबड़े की हड्डी उसने उठाई और उठा करके हजरत साद इब्न वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु के चेहरे पर यूँ फेंक करके मार दिया। हजरत साद इब्न वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु का चेहरा जख्मी हो गया। ये शिकायत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंची, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फना आदमी ने मुझको ऊँट के जबड़े की हड्डी से चेहरे पर मारा जिससे मेरा चेहरा जख्मी हो गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा बय्यिन लना फिल खमरी बयानन साफियन, ए अल्लाह
शराब के बारे में कोई वाज़े बयान और कानून अता फरमा दीजिए, खुल्लम खुल्ला कोई कानून। इससे पहले तो या अल्लाह तूने ये कहा कि शराब के अंदर नुकसान जो है ज्यादा है, फायदा कम है, बहुत सारे लोग रुक गए, बहुत सारे लोग पीते रहे। उसके बाद आपने कहा कि नमाज के औकात में मत पिया करो, बहुत सारे लोग नमाज के औकात के अलावा पीते रहे। अब मामला यहाँ तक पहुँच गया है लड़ाई का, कहीं ऐसा ना हो आगे चल करके खानदानी लड़ाई शुरू हो जाए, कबाइली लड़ाई शुरू हो जाए, इसके जरिए से फितने का दरवाजा ना खुल जाए। तो या अल्लाह आप कोई वाजे और वाजे बयान और वाजे कानून अता फरमा दीजिए ताकि इसका सद्दे बाब हो जाए और इससे मुसलमान रुक जाए। तो अल्लाह ताला ने सूरह माईदा की कई आयतें उतारी, या अय्युहल्लज़ीन आमनु इन्नमल खमरु वल मैसिर, ये आयत कलिमा अल्लाह ताला ने साफ तौर पर उतार दी कि देखो शराब और जुआ ये बिल्कुल खतरनाक चीज है और ये शैतान का आला है, हरबा है। शैतान का मकसद ये है कि तुम्हारे दरमियान अदावत पैदा कर दे, शराब पिला करके तुम्हारे दरमियान अदावत पैदा कर दे, दुश्मनी पैदा कर दे और नमाज से रोक दे, जिक्र तिलावत से रोक दे, अल्लाह ताला की याद से तुमको शराब के जरिए शैतान दूर कर दे। तो अल्लाह ताला ने चार आयतें शराब के ताल्लुक से उतारी। एक आयत तो इस वक्त जो आपके सामने सूरह बकरा की आयत नंबर 19 पढ़ी गई, उसके अंदर साफ तौर पर शराब की हुर्मत नाजिल नहीं की गई, सिर्फ एक शराब के बारे में, जुए के बारे में ज़िमनी तौर पर अल्लाह ताला ने बता दिया। जो जो होशियार लोग थे, जो मालूम जो दूरंदेज से वो समझते थे, आगे चल करके शराब हराम होने वाली, वो तो रुक गए। उसके बाद फिर नमाज के औकात में इसकी हुर्मत नाजिल हो गई कि नमाज के औकात में मत पियो, करीब भी मत जाओ। उसके बाद फिर सूरह माईदा की कई आयतें नाजिल फरमाई, उसके अंदर साफ साफ अल्लाह ताला ने शराब को हराम करार दिया। अब देखिए ये जब शराब का हुर्मत का हुक्म नाजिल हुआ, शराब को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया, इसकी हुर्मत जब नाजिल हो गई तो सहाबा किराम ने किस तरीके से इससे अपने आप को बचाया, ये कोई छोटा मजमून नहीं है जिसको हम एक मजलिस में आपके सामने बयान करें, इंशाअल्लाह कई मजलिसों में इसके बारे में बताना है कि शराब के नुकसान क्या हैं। और जब शराब की हुर्मत नाजिल हो गई, सूरह माईदा की आयत करीमा या अय्युहल्लज़ीन आमनु इन्नमल खमरु वल मैसिर, जुआ और शराब की हुर्मत नाजिल हो गई, तो सहाबा किराम ने किस तरीके से इसके ऊपर अमल किया, जब आप सुनेंगे तो आपको बड़ी हैरत होगी कि जो सहाबा किराम बचपन से शराब के आदी थे और पहले से इस्लाम आने से पहले से वो पीते थे, लेकिन जब अल्लाह ताला ने शराब को हराम करार दिया तो फिर किस तरीके से उन्होंने अपने आप को शराब से बचाया। यहाँ पर एक बात और अर्ज कर दूं कि जब ये आयात करीमा, चार किस्म की जो आयात करीमा आपके सामने बयान की गई हैं सूरह माईदा की दो आयत करीमा, ये इसलिए बता रहा हूँ कि शायद मैं बाद में भूल जाऊँ, जब सूरह माईदा की दो आयतें शराब की हुरमत के ताल्लुक से नाजिल हुई तो बाद सहाबा किराम को बड़ी तशवीश हो गई, बड़े फिक्रमंद हो गए कि जो शराब पी करके गुजर गए, दुनिया से चले गए, जैसा कि जिक्र किया गया गज़वे उहद के मौके पर बहुत सारे जो सहाबा जिन्होंने शराब पी थी और शहीद भी हो गए, तो उन लोगों को बड़ी तशवीश हो गई। और बाद रिवायतों में आता है मुनाफिकों ने तारा भी दिया शराब के बारे में कि तुम्हारे आबा व अजदाद बहुत सारे मुसलमान तो पी पी करके मर गए। तो उसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमा दिया उसकी पकड़ नहीं है, क्योंकि जब हराम ही नहीं हुई थी ना, जब हराम नहीं थी तो उसके बारे में पकड़ भी उसकी नहीं होगी। उन सहाबा किराम के बारे में अल्लाह ताला ने बख्शिश का और मगफिरत का वादा किया कि जो पी करके चलेगा, उस वक्त शराब की हुरमत नाजिल नहीं हुई थी, तो अल्लाह ताला ने उसकी बख्शिश का और उसकी मगफिरत का वादा किया, उसकी कोई गिरफ्त नहीं होगी, उसकी कोई पकड़ नहीं होगी। क्योंकि जिस तरीके से अभी शराब की हुरमत नाजिल हुई तुम लोग बाज आ गए, रुक गए, इसी तरीके से अगर वो भी जिंदा होते उनके सामने जब ये हुरमत नाजिल होती वो लोग भी रुक जाते थे। दोबारे कहे ये शराब का मसला इतना बड़ा मसला है, इतना संगीन मसला है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको उम्मुल खबीस कहा, उम्मुल खबाइस और आजमुल कबाइर इसको कहा है। इसके बारे में इंशाअल्लाह मैं कल आपके सामने बयान करूंगा, सबसे पहले तो कल तो जुम्मा है, हफ्ते के दिन बयान करूंगा। अमेरिका के अंदर आज से 50 साल पहले शराब के ऊपर पाबंदी लगाई गई थी, उसका क्या नतीजा निकला था, और जब आज से 1400 साल पहले अल्लाह ताला ने सहाबा किराम को इससे मना किया था, उसका क्या नतीजा निकला था, दोनों वाकयात आपके सामने इंशाअल्लाह हफ्ते के दिन बयान करूंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को हर किस्म के खबीस आमाल से महफूज फरमाए, ईमान कामिल नसीब फरमाए, हर किस्म के शर व फसाद से हम सबकी हिफाजत फरमाए। जो लोग बीमार हैं
या अल्लाह उन तमाम को सेहत के आजिला नसीब फरमाइए।